Hello everyone, I'm Rohit Srivastava. Welcome back to this new episode. I am at a loss of words and I'm overwhelmed by the response that you have shown to the previous video, Legend Meets Legend. Like, that was epic. And it will be right there somewhere on the top of my favorite videos list. Thank you so much for all the love, and like, it was exceptional. I'm still getting messages, I'm still getting WhatsApp messages and Instagram updates, and people sharing about it, and people cried. The emotions that this video generated was something that I never expected this would do. थैंक यू सो मच। तो उसी को सेलिब्रेट करने के लिए आज हम बनाते हैं बारबेक्यू चिकन। मैं आपको एक बहुत ही इजी पीजी रेसिपी देता हूँ। इससे सिंपल रेसिपी प्रोबेबली यू वोंट गेट। Easy to make at parties, house party, picnics, wherever you want to cook it. देसी बारबेक्यू चिकन रेसिपी। आप इसको तंदूरी भी बना सकते हैं। मैं एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी आपको दे रहा हूँ। इसके साथ मैं आपको एक हैक दूंगा, हाउ टू लाइट अप अ बारबेक्यू इन फ्लैट 1 मिनट और मे बी हाफ मिनट। आधे मिनट के अंदर आप बारबेक्यू अपना सेटअप कर सकते हैं। सो चलिए चल के बनाते हैं बारबेक्यू चिकन। चलिए पहले हम बनाते हैं मैरिनेट में हम पहले डालते हैं दही को डालने के बाद थोड़ा इसको फेंट लेते हैं। मैं काम करता हूँ कि मैं पहले मैरिनेट बना लिया करता हूँ, सो दैट तो इसमें दही, अदरक, लहसुन और मिर्ची का पेस्ट को मैंने डाला है। इसको थोड़ा और फेंट लीजिए। इसके बाद ये मसाले हैं जिनको मैं डाल रहा हूँ। ये है एवरेस्ट का तंदूरी मसाला, ये है मिर्चा मसाला, ये है गोल मिर्च, नमक और कसूरी मेथी। क्योंकि नमक डालने के बाद थोड़ा सा वो फिर पानी छोड़ेगा। जो चिकन के पीसेस होते हैं उनको आप कोशिश करके बोनलेस और बोनी पीसेस के मिक्स रखिए। छोटे पीसेस रखिए, जल्दी गल जाता है। तो ये काफ़ी एक बढ़िया कलर का पेस्ट। इसमें चाहें तो आप थोड़ा सा फूड ग्रेड कलर जो होता है वो आप भी डाल सकते हैं। मैं अक्सर डाल देता हूँ, उससे एक बहुत ही प्यारा सा रंग निखर के आता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि पूरा तरह से ये देसी मैरिनेट है। इसमें इसको आप पार्टीज़ में, पिकनिक में ले जा सकते हैं। अगर आप पिकनिक जा रहे हो तो इस तरह के मैरिनेट में चिकन को मैरिनेट कीजिए, और कई घंटों तक अगर चिकन मैरिनेट हो जाता है, पिकनिक में आप जाते हैं, तब तक चिकन आपका हो जाएगा बहुत सॉफ्ट। अब हम इसमें डालते हैं चिकन। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बोनी, ये मेरे भाई को बहुत पसंद है लेग पीस, तो उसके लिए है ये लेग पीस। सो इट्स अ मिक्स ऑफ बोनलेस एंड ये लेग पीस थोड़ा सा बड़ा हो गया है। और लेग पीस को आप थोड़ा सा स्लिट कर दिया कीजिए, सो दैट मसाले उसके अंदर अच्छे से जाएं। तो ये चिकन हमारा मैरिनेट के साथ चिकन रेडी है। इसको हम छोड़ देंगे कुछ तकरीबन 2 से 3 घंटे के लिए, सो दैट मसाले इसमें अच्छे से चले जाएं। और थोड़ा सा नींबू, मेरे पास एक पुराना बारबेक्यू है, हम उसी का इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा तेल भी ऐड कर सकते हैं, आपके चॉइस का। So the very first step is to light up the barbecue. इसके लिए मैंने एक छोटा सा यहाँ पे पेपर रखा हुआ है, आप देखेंगे पेपर रखा है, और ये है वुड चारकोल। तो आप इसको जला लीजिए। एक बार पेपर जब आपका जल जाए, इसको रख के हेयर ड्रायर का इस्तेमाल कीजिए।
So this is the easiest way to light up a barbecue. And in no time your pit will be all set. It has picked up and this is ready now. So this is the easiest way to light up a barbecue. ये धुआं जो हो रहा है ये कागज़ की वजह से हो रहा है. तो ये मैरिनेटेड चिकन है और एक बार आप देखिए अगर 3-4 सेकंड से ज़्यादा आप हाथ नहीं रख सकते हैं ऊपर, देन इट इज़ ऑलमोस्ट रेडी. एंड इसको वापस हम एक बार ब्लो करेंगे. सो आई एम कीपिंग ऑल द स्टिक्स ओवर हियर एंड वापस एक बार इसको ब्लोअर से ब्लो कर देंगे. और इसके बगल में आप रखिए थोड़ा बटर जो हम बीच बीच में यूज़ करेंगे. सो ये रेसिपी है मेरी अपनी फेवरेट रेसिपी. और जब भी बारबेक्यू पार्टी घर में होता है तो आई टेंड टू मेक दिस विद दिस टेक्निक. इसमें क्या होता है कि आपका ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का यूज़ नहीं है, सारे घर में अवेलेबल चीज़ों से आप बना सकते हैं. और ये जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया कि दिस इज़ अ वेरी देसी वे ऑफ मेकिंग बारबेक्यू. ये तंदूरी चिकन का जो हम लोग का मैरिनेट होता है लगभग उसी तरह का मैरिनेट होता है. बीच बीच में इसको आप पलटते रहिए सो दैट ये जले ना. जैसे थोड़ा सा लगना शुरू हो गया साइड से, एजेस इसके बर्न होना शुरू हो गए हैं. ये वाली स्टिक अभी भी रेडी नहीं हुई है और ये तो बिल्कुल भी नहीं हुई है. तो इसको मैं रख दूँगा. मीनवाइल हम लोग एक स्टिक को ये खाते हैं. So the barbecue that I have is a foldable prestige का barbecue setup and इसको पूरी तरह से डिसमेंटल कर सकते हैं और इसको आप कहीं पे भी अगर आप जा रहे हैं आप इसको कैरी कर सकते हैं. पिकनिक पे जा रहे हो तो यू कैन कैरी इट. आई हैव टेकन इट टू मैनी प्लेसेस. सो ये रेडी हो गया हमारे बारबेक्यू चिकन. बहुत ही ईजी रेसिपी. अगर आप कभी ट्राई कर रहे हो डू ट्राई इट. लेट मी नो हाउ वाज द टेस्ट. तो प्याज के साथ आप ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा चाट मसाला एंड नींबू एंड यू आर सॉर्टेड. चलिए चल के मैं इसको बाकी के स्टिक्स को रेडी करूं एंड हम मिलते हैं अगले एपिसोड में. टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड कीप एक्सप्लोरिंग.